क्या नहीं किया यार मैंने, सब कुछ छोड़ के 18 घंटे पढ़ाई की, फिर भी मेरा नहीं हुआ। मॉम रैंकर, डैड भी रैंकर, बेटा लूजर, सब खत्म हो गया, सब खत्म हो गया। कैसे छोटे छोटे बच्चे इतना बड़ा स्टेप उठा लेते हैं। हम सब गलत कर रहे हैं भाई। सक्सेस के बाद का प्लान सबके पास है, लेकिन अगर गलती से फेल हो गए, फेलियर से कैसे डील करना कोई बात ही नहीं करना। बेटा तुम्हारा रिजल्ट डिसाइड नहीं करता है तुम लूजर हो कि नहीं, तुम्हारी कोशिश डिसाइड करती है।